Okay, so let us start MCQs. Just before that, we will discuss one point. तो आपको स्क्रीन दिखाई दे रहा होगा, यस। तो इसमें देखो, इसके वेलोसिटी के बारे में हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था ऑलरेडी, यस। व्हाट इज इसके वेलोसिटी? द मिनिमम वेलोसिटी विथ विच द एनी बॉडी शुड बी प्रोजेक्टेड सो दैट इट कैन एस्केप फ्रॉम द अर्थ ग्रेविटेशनल इन्फ्लुएंस, that is called as the escape velocity, बराबर है? Okay, तो अभी देखो, अगर suppose किसी भी body को अगर हम escape velocity के बराबर का velocity अगर देते हैं ऊपर के direction में, तो वो body earth की gravitational field में से निकल जाएगा, no doubt. Suppose this is the earth and suppose we given velocity ve to the body, then the body will be removed from the earth's gravitational influence. Yes, तो VE इतना वेलोसिटी देने से वो निकल जाएगा, ठीक है। बट अगर उसको जो वेलोसिटी हमने दिया है, तो VP जो है, या वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन उसको हम बोल देंगे, ठीक है। सो इफ VP इज लेस देन VE, देन द बॉडी विल जस्ट फॉल बैक ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ, करेक्ट है? Then the satellite will just be removed from the Earth's gravitational influence, just be removed with the zero velocity after its removal. But if VP means velocity of projection is greater than the escape velocity, then in that case we'll see the So in that case, VP is greater than VE. That in that case, the satellite will be removed. But at the same time, the satellite will have some velocity even after removal. That is called as the VR. That is the velocity after removal, or we can call it as a residual velocity. Okay, and this residual velocity can also be found out just by using the simple logic that suppose this is the Earth's gravitational influence. And the satellite is projected from this point with the velocity which is VP. उसको निकलने के लिए कितना चाहिए? VE इतना velocity चाहिए. लेकिन हमने कितना दिया है? VP दिया है. और अगर ये VP ज्यादा है VE से, तो उस केस में क्या होगा? What will be the velocity of the satellite after removal? We can call it as a VR, that is the residual velocity, which will be found out by using this simple logic that whatever kinetic energy is given to the satellite at the time of projection, we can call it as energy of projection, okay, is equal to the sum of the two energies. One part of that energy will be used to overcome this potential barrier. That means the Earth's gravitational influence, जिसको ये हम binding energy बोलते हैं, correct है? So इसको हम binding energy बोल सकते हैं, no doubt. Plus the remaining energy, it will remain with the satellite in the form of kinetic energy. We can call it as a residual kinetic energy or remaining kinetic energy, ठीक है, remaining kinetic energy, okay? So in this way, so ये दोनों का sum जो है वो रहेगा जो हमने दिया उसको, kinetic energy of projection. So अभी kinetic energy of projection किस तरह से हम express कर सकते हैं? It will be equal to half m vp square, correct है? तो ये बन गया हमारा kinetic energy of projection.
which must be equal to binding energy. अभी binding energy को कैसे express कर सकते हैं? Half m v e square, correct है? And finally, the kinetic energy remaining will be actually half m into v r square, where v r is stands for the velocity with which the satellite will continue to move after the removal from the Earth's gravitational influence. So if we just divide this whole thing by half m throughout, तो देखिए इसको पूरे को अगर हमने हाफ एम से अगर डिवाइड किया तो यहाँ पे हाफ एम कैंसिल हो जाएगा, इस तरफ यहाँ पे भी हाफ एम कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे भी हाफ एम कैंसिल हो जाएगा, देखो ठीक से, ठीक है ना, जिससे हमको मिलेगा Vp square which is equal to Ve square plus Vr square, and in this case if we want to find out this Vr here, then we can get it as Vr square is equal to Vp square minus Ve square, and hence Vr happens to be actually equal to root of Vp square minus Ve square, correct hai? So this is actually going to be the formula for finding the remaining kinetic energy, or you can say residual kinetic energy, remember. So this is the formula for residual kinetic energy. Chalo, theek hai. So let us start the MCQs just now. ओके तो तब तक अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट अगर लेना है तो ले सकते हो. Wait a minute. Okay, let us see this MCQs from gravitation. Yes. See this third MCQ. The gravitational force acting on a body at a height 1600 kilogram
to the gravitational force acting on the same body on the surface of Earth is. Okay, तो देखो ठीक से यहाँ पे 1600 किलोग्राम डिस्टेंस पे इतने हाइट पे एक्ट होने वाला ग्रेविटेशनल फोर्स उसका रेशियो हमको ढूंढ के निकालना है विद द ग्रेविटेशनल फोर्स एक्टिंग ऑन इट्स सरफेस. ओके तो देखो ठीक से व्हाट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स एक्टिंग ऑन द बॉडी व्हेन इट इज केप्ट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ. वी नो दैट इट इज गिवन बाय एमजी राइट. तो सरफेस पे तो चलो ठीक है एमजी इतना फोर्स एक्ट होता है नो डाउट. लेकिन what is the gravitational force acting at a height h above the earth surface. It is given by the formula gh is equal to r square upon r plus h the whole square into g correct hai. So that we can say this abhi yahan pe humko kya karna hai dekho is equation ko thoda rearrange karna hai. Is r plus h whole square ko hum leke jayenge udhar r square ko leke jayenge niche idhar theek hai jisse ye banega r plus h तो उसका होल स्क्वायर अपॉन आर स्क्वायर व्हिच इज गोइंग टू बी इक्वल टू जी अपॉन जीएच करेक्ट है. एंड अभी यहां पे अगर हमने इस जी अपॉन जीएच इसको अगर एम से मल्टीप्लाई कर दिया तो देखो ठीक से सिंपली एम से हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो व्हाट इज दिस एमजी हियर इट बिकम्स हियर इज द वेट ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ करेक्ट है. एंड व्हाट इज दिस एम इनटू जीएच हियर इट बिकम्स द वेट ऑफ द बॉडी ऑन द सरफेस ऑफ at a height h above the earth surface right. So you can call it as wh and that is nothing but the gravitational force actually. Weight itself is called as the gravitational force right. So the ratio of these weights is simply the r plus h the whole square upon r square correct hai. To abhi yahan pe w upon wh kya mil raha hai yahan pe to dekho isse w upon wh is going to be r plus h the whole square. Abhi yahan pe r kitna hota hai pata hai humko देखो आर ही होता है 6400 किलोमीटर करेक्ट है. एंड एच कितना है यहाँ पे चेक करो ठीक से इट इज 1600 किलोग्राम सॉरी हाइट किलोमीटर 1600 किलोमीटर ओके सो 1600 किलोमीटर ये हमने यहाँ पे डाल दिया और उसका भी स्क्वायर हमको करना है यस एंड दैट इज डिवाइडेड बाय 6400 वंस अगेन एंड द होल स्क्वायर एज इट इज. अभी इसमें हमको पता है कि तो स्क्वायर जो है तो वो हम कॉमन ले सकते हैं डायरेक्ट यस. और अंदर में क्या बचेगा ऊपर में जो बचेगा तो 6400 प्लस 1600 व्हिच कम्स आउट टू बी 88000 राइट. दिस इज 8000 यस एंड दैट इज टू बी डिवाइडेड बाय दिस 6400 एज इट इज एंड उसका होल स्क्वायर एज इट इज सो दैट दिस 00 गेट्स कैंसिल्ड एंड इफ यू रिड्यूस इट बाय 8 देन वी गेट दिस नहीं तो 16 से रिड्यूस करो 16 फाइव जा 80 एंड 16 फोर जा 64. सो व्हाट इज द रेशियो ऑफ वेट्स हियर इज डब्ल्यू अपॉन डब्ल्यू एच इज एक्चुअली गोइंग टू बी 5/4 का होल स्क्वायर करेक्ट है. एंड 5/4 का होल स्क्वायर मतलब ही क्या 25/16 करेक्ट है. सो दिस 25/16 इज गोइंग टू बी एक्चुअली द correct option. So this C is going to be actually the correct answer here. Yes. Chalo, theek hai. The distance, next one, the distance of the center of moon and earth is capital D. Okay. The mass of earth is 81 times the mass of moon. At what distance from the center of earth, the gravitational intensity will be zero? To dekho next yahan pe. At what distance from the center of earth, okay, the gravitational intensity will be zero. What does it mean? Suppose, देखो यहाँ पे yes, suppose that this is the earth and this is suppose the moon. Okay, the distance between this center of earth and moon is given to be d. Okay, and the mass of earth you can say ME is given to be 81 times that of the mass of moon correct hai. So usko hum likh denge MM chalega. To ab dekho at what distance from the center of earth matlab yahan se kitne distance pe suppose x distance pe hum maan lete hai the gravitational field intensity will be zero. So we want the gravitational field intensity or the gravitational acceleration to become zero
देखो ठीक से, ग्रेविटेशनल डेंसिटी का जीरो बनने का मतलब क्या है? ग्रेविटेशनल डेंसिटी का जीरो बनने का मतलब है ये दोनों का जो ग्रेविटेशनल फील्ड है वो कैंसिल होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे इस पॉइंट पे देखो ठीक से, ग्रेविटेशनल जो एक्सेलरेशन है वो इस अर्थ की वजह से कितना बनेगा, ये अर्थ है और ये मून है ठीक है, तो दोनों यहाँ पे ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पैदा करेंगे, करेक्ट है? तो वी कैन से दैट जी ई मतलब क्या, द ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन ड्यू टू द अर्थ एट दिस पॉइंट अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला, एज वी हैव द फॉर्मूला फॉर स्मॉल जी इज इक्वल टू कैपिटल जी एम अपॉन आर स्क्वायर, करेक्ट है? ये फॉर्मूला किसी भी प्लैनेट के लिए वैलिड है, किसी भी प्लैनेट के लिए यूज कर सकते हैं हम। अब ये फॉर्मूला अगर हम अर्थ के लिए यूज करेंगे तो अर्थ से इस पॉइंट का डिस्टेंस कितना है, एक्स है, तो इसलिए एक्स डिस्टेंस पे कितना ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पैदा होगा अर्थ की वजह से, तो उसके लिए हमारे पास आएगा फॉर्मूला जी इंटू एम ई अपॉन आर स्क्वायर, आर ई स्क्वायर, ओके, आर ई मतलब रेडियस ऑफ अर्थ तो उसका स्क्वायर, करेक्ट है? और दूसरी तरफ यहाँ पे मून के लिए अगर ये पूरा फॉर्मूला अगर हम बनाएंगे तो हमको मिलेगा जी एम विच इज गोइंग टू बी इक्वल टू जी इंटू एम एम अपॉन आर एम स्क्वायर, करेक्ट है? ओके, तो अभी इसमें देखो ठीक से, हमको दिया हुआ क्या है चेक करो एक बार, वी आर गिवन विद दैट द मास ऑफ अर्थ इज 81 टाइम्स द मास ऑफ मून, ओके, यस, मास ऑफ अर्थ इज 81 टाइम्स ऑफ द मास ऑफ मून, बट द डेंसिटी हैज टू बी द कांस्टेंट, रेडियस के बारे में कुछ भी बोला नहीं है, तो अगर मास ऑफ अर्थ इज 81 टाइम्स ऑफ मास ऑफ मून, तो व्हाट शुड वी से अबाउट द रेडियस, रेडियस के बारे में क्या हम बोल सकते हैं? तो देखो ठीक से, रेडियस ऑफ अर्थ का क्यूब यहाँ पे 81 टाइम्स ऑफ रेडियस ऑफ मून का क्यूब के बराबर होगा, क्यों? क्योंकि मास इक्वल टू क्या होता है, वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, करेक्ट है? तो वॉल्यूम इंटू डेंसिटी ये हमारा सिंपल सा ये है फॉर्मूला है, तो मास इक्वल टू वॉल्यूम इनटू डेंसिटी, एंड वॉल्यूम इक्वल टू 4/3 पाई आर क्यूब फॉर अ स्पीयर, ठीक है? तो अगर हमने यहाँ पे इस मास के बदले अगर इसको रिप्लेस कर दिया वॉल्यूम इनटू डेंसिटी से, तो यहाँ पे आ जाएगा 4/3 इंटू पाई इंटू आर ई का क्यूब, राइट, इज इक्वल टू, अच्छा इंटू डेंसिटी भी आएगा, डेंसिटी तो चलो कॉमन ही होता है दोनों का, क्योंकि दोनों प्लैनेट जो है वो सेम सिमिलर मटेरियल से बने हुए हैं, तो 81 इंटू हियर अगेन इट इज 4/3 पाई इंटू आर एम का क्यूब, करेक्ट है? एंड हेंस दिस 4/3 गेट्स कैंसल्ड एंड वी आर लेफ्ट विथ आर ई क्यूब इज रो आल्सो कैंसल, दोनों तरफ से रो भी कैंसिल हो जाएगा, जिससे हमको मिलेगा आर ई क्यूब इक्वल टू 81 इंटू आर एम क्यूब, ओके, बट हियर वी वॉन्ट दिस आर एम स्क्वायर एंड आर ई स्क्वायर, तो हमको स्क्वायर चाहिए यहाँ पे, मे बी रेडियस उन्होंने, ओके, हाँ, राइट, एक्चुअली ये हम यहाँ पे गलती कर रहे हैं, एक देखो ठीक से, यहाँ तक समझा ठीक से, अभी इसमें क्या है कि ये जो डिस्टेंस है तो वो डिस्टेंस हमको यहाँ पे रिप्लेस करना होगा, किस डिस्टेंस पे हमको ये ग्रेविटी चाहिए, तो अर्थ की वजह से जो ग्रेविटी बनता है ये फॉर्मूला तो चलो सरफेस के ऊपर की ग्रेविटी के लिए है ना, बट अगर एक हाइट एच पे अगर हमको ये चाहिए ग्रेविटी चाहिए, तो उसके लिए हमको किसका स्क्वायर लेना पड़ेगा, यहाँ पे एक्स का स्क्वायर लेना पड़ेगा, एक्स, क्योंकि ये जो पॉइंट हम देख रहे हैं ये वाला पॉइंट, तो वो यहाँ से कितने डिस्टेंस पे है, अर्थ के सेंटर से कितने डिस्टेंस पे है, तो वो x इतने डिस्टेंस पे है, इसलिए x यहाँ पे आ जाएगा, यस, इस फॉर्मूला के अंदर x आएगा, लेकिन इस वाले फॉर्मूला में ग्रेविटी ड्यू टू मून, मून की वजह से जो ग्रेविटी बनता है वो निकालने के लिए हमको ये वाला डिस्टेंस कंसिडर करना पड़ेगा, एंड हाउ मच इज दैट डिस्टेंस इज, इट इज गोइंग टू बी आर माइनस एक्स, करेक्ट, दिस इज गोइंग टू बी सॉरी डी माइनस एक्स, क्योंकि ये टोटल डिस्टेंस तो डी दिया है ना, तो वो डी माइनस एक्स करेंगे तो वो हमको ये डिस्टेंस मिल जाएगा,
And this distance is to be put here. So d minus x here in this way. And then since अभी यहाँ पे क्या है ना कि gravity due to the earth will be obviously in this downward direction, and the gravity due to the moon at this point will be in the upward direction. So every planet will exert or attract other one, and that's why attractive force exerted by these two planets will be in the two different directions. And that's why if their magnitudes become equal, then and only they cancel each other, and in that case the gravity net becomes zero. So gravity net zero कभी बनेगा? क्योंकि यहाँ पे देखो gravity net कितना बनने वाला है? The net gravity here is going to be the gravity due to Earth minus gravity due to Moon. Correct है? So gravity net gravity zero बनने के लिए क्या जरूरी है? दोनों का जो gravity का जो value है, तो वो equal होना जरूरी है. तो मतलब GE must be exactly equal to GM. So gravity of Earth and gravity of Moon must be equal in magnitude. If we equate both of these formulae, then we can get this GME upon x square should be actually equal to G into mm upon d minus x the whole square. Correct? Hai? So that here G gets cancelled from both sides, and as we are given that this ME is equal to 81 times of mm. So we can just replace it by that and get this 81 times of mm upon x square is going to be actually equal to simply mm divided by d minus x the whole square. Correct है? जिससे हमको इसमें से mm cancel हो जाएगा और बचेगा simply 81 upon x square is equal to 1 upon d minus x का whole square. Correct है? जिसको अगर हम square root निकालेंगे ना दोनों तरफ, तो इससे क्या मिलेगा? देखो 81 का स्क्वायर रूट बन गया 9, x स्क्वायर का स्क्वायर रूट x सिंपली, और इस तरफ 1 का स्क्वायर रूट 1, और d माइनस x द होल स्क्वायर का स्क्वायर रूट सिंपली d माइनस x. एंड इफ वी जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई हियर, तो यहां पे अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पे हमको मिलेगा 9 टाइम्स d माइनस x व्हिच इज गोइंग टू बी इक्वल टू सिंपली x. राइट? सो इफ यू ओपन द ब्रैकेट वी गेट दिस 9d माइनस 9x व्हिच इज इक्वल टू x. सो 9d actually equal to 9x plus x, मतलब ही 9d is equal to 10x, and hence x becomes actually equal to 9d by 10. So this is actually going to be the correct option. So the distance from the center of Earth is going to be 9 times d by 10. It should be 9d by 10 actually. Make it correct. Option यहाँ पे correction करो यहाँ पे. Options में C is going to be 9d by 10. Yes, read this sixth one. Question number 6. If Earth were at 1/4 of its present distance from the Sun, then the duration of the year will be. Agar Earth अभी जितना भी डिस्टेंस पे वो सन से है उससे अगर 1/4 डिस्टेंस पे अगर होता तो ड्यूरेशन ऑफ ए ईयर कितना होता था, मतलब एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने के लिए अर्थ को कितना टाइम लगता था. देखो ठीक से, अभी सपोज जब कि सन यहाँ पे है और अर्थ यहाँ पे है, तो उसको एक पूरा चक्कर काटने के लिए कुछ ना कुछ टाइम लगता है, उसको हम बोलते हैं 1 ईयर. देखो ये सपोज ये टाइम जो है इसको बोलते हैं 1 ईयर, और इस अभी का जो डिस्टेंस है उसको मान लेते हैं R1. ओके, और अभी का जो पीरियड है उसको मान लेते हैं T1. अभी जब डिस्टेंस 1/4 हो जाएगा, तो देखो अगर 1/4 डिस्टेंस पे अगर अर्थ रह के इवॉल्व करने लग जाए तो वो डिस्टेंस जो है उसको हम बोलेंगे R2 चलेगा, और उस समय का जो पीरियड ऑफ इवोल्यूशन होगा उसको हम बोलेंगे T2. तो इसमें ये बात हमको यूज करनी है कि टी स्क्वायर इज एक्चुअली डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू R3. ये केपलर्स थर्ड लॉ जो कहलाता है, तो R2 T² इज प्रोपोर्शनल टू R3. ये हमको यूज करना है, जिससे हमको ये पता चलता है कि T1² अपॉन T2² इज गोइंग टू बी R3 अपॉन R2. ये समझा कैसे? क्योंकि देखो T² प्रोपोर्शनल टू R3 का मतलब क्या होता है, T1² इज गोइंग टू बी प्रोपोर्शनल टू R3, राइट? And at the same time, T2² is proportional to R3. And now, if we just take the ratio of these two, then the proportionality will get cancelled. Proportionality constant jo hai, so that will get cancelled. And this
will become the two ratios will become equal. And उससे भी आगे जाके ये टी वन स्क्वायर अपॉन टी टू स्क्वायर इसके अंदर का जो स्क्वायर है वो हम कॉमन ले सकते हैं. तो यहाँ पे आ जाएगा टी वन अपॉन टी टू का होल स्क्वायर एज इट इज एंड दैट इज गोइंग टू बी इक्वल टू हियर इट इज आर वन अपॉन आर टू का होल क्यूब एज इट इज एंड नाउ वी हैव टू से दैट दिस टी वन इज एक्चुअली गोइंग टू बी वन ईयर. करेक्ट है, वन ईयर आंसर हमको हाँ ईयर के बारे में चाहिए ना, ईयर के फॉर्म में चाहिए. यस चलो ठीक है. और फिर आर वन आर आर टू इन दोनों के बीच में क्या रिलेशनशिप दिया है कि न्यू रेडियस ऑफ रिवॉल्यूशन इज गिवन टू बी वन फोर्थ ऑफ द प्रेजेंट वन. जस्ट चेक इट फ्रॉम द एमसीक्यू. सी हियर, इफ अर्थ वेयर एट वन फोर्थ ऑफ इट्स प्रेजेंट डिस्टेंस फ्रॉम द सन देन द ड्यूरेशन ऑफ द ईयर वुड बी. तो मतलब अगर अर्थ वन फोर्थ डिस्टेंस पे होता मतलब क्या कि आर टू जो है तो यहाँ पे वन फोर्थ आने वाला है आर वन के हिसाब से. बराबर है, वेरी गुड, वेरी गुड आंसर, करेक्ट. सो अब यहाँ पे इसको अगर सॉल्व करेंगे आगे तो हमको इसमें से मिलेगा आर वन इज इक्वल टू फोर टाइम्स ऑफ आर टू. करेक्ट. एंड इफ वी नाउ पुट दिस वैल्यू ऑफ आर वन हियर इन प्लेस ऑफ आर वन देन वी कैन गेट सिंपली दिस एज वन अपॉन टी टू the whole cube, sorry, whole square is equal to R1, which is 4 times of R2, that is to be divided by R2 and the whole cube as it is. So that R2 gets cancelled and we are left with 1 upon T2 ka whole square is going to be equal to 4 ka cube. Abhi 4 ka cube kitna hota hai, tumko pata hai already, 64 it is. So 64 and this is actually 1 upon T2 ka whole square. Now, if we take the square root on both sides, then we can get this 1 upon T2 equal to 8 actually. And this gives T2 is going to be 1 upon 8. So that means, abhi 1 upon 8 year ho gaya na wo. Year mein aa gaya wo. That means the new period will actually be 1/8 of the original period. So jo period abhi hai, uska 1/8 ke barabar hoga. So wo D will be the correct option. 1/8 of the present year. Okay, chalo, seventh one, try it. Two satellites A and B go around the planet in circular orbits, having the radii 4R and simply R respectively. If the speeds of satellites A is 3V, then the speed of satellite B will be, abhi fir se ek proportionality problem yahan pe humko mil raha hai. Dekho, ye jo hai na, ye jo pura hai, ye karne ke badle hum ek hi step mein uska answer nikal sakte hai. Pata hai humko kaise? Ye dekho, T square is proportional to r cube. ये वाला ये जो question है, ये question की बात कर रहा हूँ मैं, जो अभी अभी हमने किया, ठीक है? तो इसके अंदर क्या दिया हुआ था कि r is 1/4, correct है? R becomes 1/4, and t square is proportional to r cube भी हमको पता है, तो इससे हम ये ऐसा बोल सकते हैं नहीं, t is proportional to r raised to 3/2, बोल सकते हैं ऐसा, जरूर, and if r becomes k times, okay? Then what will happen to t? So t will become k raised to 3/2 times. ये रूल हमको यहाँ पे याद रखना है. तो अगर हम ये यूज करते हैं तो r कितने टाइम्स बन गया है? R becomes 1/4, correct? मतलब 1/4 times. तो इस केस में फिर t का क्या होगा? T will become 1/4 का raised to 3/2 times, right? इस तरह से. तो ये अगर हम यूज करेंगे यहाँ पे तो इससे हमको क्या मिलेगा? देखो, t becomes actually 1/4 का 3/2 raise to, मतलब क्या? 1 का any power तो 1 ही होता है, 4 का 3/2 power क्या होगा? 4 का cube होगा 64 और उसका square root बनेगा 8. तो इसका मतलब वो 1/8 times बनता है. तो period will become 1/8 times of the original period and original period is already 1 year. So इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि the final period will be 1/8 year like this. तो एक स्टेप में या एक सेकेंड में हम इसको सॉल्व कर सकते हैं आराम से, नो डाउट. अभी जो क्वेश्चन हमने यहाँ पे देख पढ़ा वो भी हम एक सेकेंड में सॉल्व कर सकते हैं. देखो कैसे, टू सैटेलाइट्स ए एंड बी गो अराउंड द प्लैनेट विद सर्कुलर ऑर्बिट्स ऑफ रेडियाई 4R एंड R रिस्पेक्टिवली. व्हाट डज इट मीन? सपोज दिस इज द प्लैनेट एंड देयर आर टू सैटेलाइट्स A एंड B. A का रेडियस कितना है? 4R और B का रेडियस है R, करेक्ट है? तो ये A है, मतलब इसका रेडियस 4R देके रखा है
ए का, और बी का जो रेडियस है वो सिंपली आर देके रखा है, ठीक है। तो ये दोनों प्लैनेट्स है या सैटेलाइट्स है जो इस प्लैनेट के सेंट्रल प्लैनेट के अबाउट घूम रहे हैं। और क्या दिया हुआ है देखो, द स्पीड ऑफ सैटेलाइट ए इज 3v। अभी जब सैटेलाइट घूमता है तो उसका स्पीड कितना बनता है, हमेशा उसके क्रिटिकल वेलोसिटी के बराबर बनता है। तो क्रिटिकल वेलोसिटी ऑफ ए हियर इज गिवन टू बी 3v, सो व्हाट विल बी द स्पीड ऑफ दिस बी हियर, वी हैव टू फाइंड आउट। तो v भी हमको निकाल के दिखाना है। तो va और vb और ra और rb के बीच में क्या रिलेशनशिप होगा, तो हमको पता है ऑलरेडी कि वेलोसिटी, क्रिटिकल वेलोसिटी का जो फॉर्मूला है तो वो ये है कि रूट ऑफ gm अपॉन स्मॉल r, करेक्ट है, ये फॉर्मूला है। तो ये फॉर्मूला अगर हमने a के लिए कंस्ट्रक्ट किया तो क्या मिलेगा वो, तो उसको हम लिख सकते हैं gm अपॉन ra, मतलब भी 4r, करेक्ट है। और वही फॉर्मूला अगर हमने b के लिए कंस्ट्रक्ट किया तो वो क्या बनेगा, रूट ऑफ जी एम अपॉन सिंपली आर। तो इसको अगर हम सपोज सिंप्लीफाई करेंगे तो देखो वी ए को क्या लिख सकते हैं आराम से, वी ए कैन बी एक्चुअली रिटन एज, अभी देखो इसको रूट ऑफ जी एम अपॉन 4r है वो, बट इस 4 का रूट क्या बनता है, 2 बनता है, तो इसलिए उसको हम लिख सकते हैं 1/2 रूट ऑफ जी एम अपॉन आर, करेक्ट है। बट वॉट इज दिस जी एम रूट ऑफ जी एम अपॉन आर, इट इज एक्चुअली वी बी, राइट। So if we just replace it by that, then we get this VA is equal to half of VB, right? And VA is already given to be 3V. Ye dekho idhar. VA is given to be 3V. So if we just replace it by that, then we get this 3V is equal to half of VB. And then hence VB actually becomes 2 times of 3V. Matlab ye 6V. And that is going to be the answer. 6V, देखो ठीक से। वैसे भी देखो एक बात याद रखो कि A और B के बारे में अगर हम डिस्कस करते हैं तो रेडियस B का A के हिसाब से 1/4 है, इतना तो समझ रहे हो ठीक से। तो और A का स्पीड 3V है, तो जबकि हमको यहाँ पे पता है ऑलरेडी कि V इज इक्वल टू रूट ऑफ GM अपॉन R, तो इससे हमको क्या पता चलता है कि V इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रूट R, ये पता चल गया। अभी जब हम A से B की तरफ जाते हैं तो रेडियस का क्या हो रहा है, देखो रेडियस का 1/4 हो रहा है कि नहीं, वैल्यू रेडियस का वैल्यू 1/4 हो रहा है। तो अभी इस रूल को यूज करके हम एक बात कॉन्फिडेंटली बता सकते हैं कि इफ R बिकम्स K टाइम्स, ओके, इफ R बिकम्स K टाइम्स देन VC का क्या होगा, VC विल बिकम K रेस टू हाफ, नहीं माइनस हाफ टाइम्स, मतलब 1 अपॉन रूट के टाइम्स, ओके, क्योंकि यहाँ पे आर के बदले ही के डाल दो डायरेक्ट। तो अगर आर का वैल्यू के टाइम्स बन जाएगा तो आर कहाँ पे है, रूट के अंदर है, और वो रूट भी डिनोमिनेटर में है कि नहीं, तो इसलिए वी प्रोपोर्शनल टू 1 अपॉन रूट आर होने की वजह से अगर आर अगर डबल होता है तो वी का वैल्यू क्या होगा, 1/√2 टाइम्स होगा। अगर आर का वैल्यू 3 टाइम्स होता है तो वी का वैल्यू क्या होगा, 1/√3 टाइम्स होगा, एंड सो ऑन लाइक दैट। तो जितने भी टाइम्स अगर R का वैल्यू K टाइम्स अगर बन जाता है, K टाइम्स, तो उसकी वजह से क्या होगा, V का जो वैल्यू है वो 1/√K टाइम्स होगा। तो ये अगर एज अ रूल हम तैयार करेंगे यहाँ पे इमीडिएट, तो अभी यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि R का जो वैल्यू है इट बिकम्स 1/4, समझा कैसे, 1/4 टाइम्स वो बन गया, कैसे, क्योंकि देखो ऑलरेडी वो 4R था और V का रेडियस कितना है, R है सिंपली, तो 4R becomes R, means it becomes 1/4 ना, तो अगर R का value 1/4 बन गया, तो V का value फिर क्या बनेगा, 1 upon root K, K मतलब क्या है यहाँ पे 1/4 है, तो इसलिए फिर यहाँ पे 1/4 डाल देंगे, तो 1 upon root of 1/4 मतलब क्या बनेगा, 2 बनेगा, तो it will become 2 times, and already the velocity of A, planet A is given to be 3V, so if it becomes 2 times, means it becomes double, that means it must become 6V, right? So that is the answer. तो वैसे भी हमको मिल रहा है 6V इस तरह से. So just check. The answer is going to be 6V, which is there already in option C here. Okay. Two satellites of masses 80 kg and 120 kg revolve around the planet in circular orbits of radii 16R and 9R respectively, where R is the radius of planet, then ratio of speeds of the satellites would be. देखो masses के ऊपर तो कुछ depend करता ही नहीं है, ठीक है,
तो अगर इन दोनों का रेडियस का रेशियो, अगर एक का रेडियस 16r है और दूसरे का रेडियस जो है वो 9r दिया हुआ है, बराबर है? यस, तो 16r एंड 9r, ये अगर रेडियस का रेशियो है, और जैसे कि हमको पता है कि वेलोसिटी जो है इसके क्रिटिकल वेलोसिटी, इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू रूट ऑफ आर, आर के साथ वो इनवर्सली रूट के साथ प्रोपोर्शन में होता है। तो अभी अगर इनका वेलोसिटीज का रेशियो अगर हम देखते हैं ठीक से, तो इट इज 16:9, करेक्ट है? वेलोसिटीज का रेशियो 16:9 है, तो उसकी वजह से रेडियस का रेशियो, रेडियस का रेशियो 16:9 है, तो वेलोसिटीज का रेशियो क्या आएगा, इसके रूट के रेसिप्रोकल के बराबर आएगा। इस रेशियो का क्या करने का, रूट भी निकालने का और रेसिप्रोकल भी निकालने का, तो उससे हमको मिलेगा वेलोसिटीज का रेशियो v1:v2, इट इज गोइंग टू बी रूट ऑफ द रेसिप्रोकल ऑफ दिस, दैट इज 9:16। अभी देखो 9:16 का रूट कितना बनता है, 3:4 बनता है, सो द रेशियो ऑफ वेलोसिटीज विल बी 3:4, एंड दैट इज गोइंग टू बी द आंसर 3:4। समझा कैसे? अगर नहीं समझा है तो उसके लिए एक सिंपल दूसरा तरीका भी है। देखो ठीक से, वी सी इज इक्वल टू रूट ऑफ जी एम अपॉन आर, करेक्ट है? सो जबकि यहाँ पे वी वन जब हम यूज करेंगे यहाँ पे, तो उस केस में ये जो जी एम है, तो जीएम को आर से डिवाइड करना पड़ेगा। आर मतलब क्या है, यहाँ पे 16r दिया हुआ है, राइट? अभी v2 कितना है, तो देखो v2 इज गिवन टू बी रूट ऑफ जीएम अपॉन आर अगेन, बट दिस आर गिवन हियर इज 9r। जस्ट चेक व्हाट इज गिवन हियर, द टू सैटेलाइट्स ऑफ मासेस 80 किलोग्राम एंड 120 किलोग्राम रिवॉल्व अराउंड द प्लैनेट इन सर्कुलर ऑर्बिट्स ऑफ 16r एंड 9r रिस्पेक्टिवली। तो दोनों के रेडियस दिया हुआ है ना। अच्छा, ये कंफ्यूजन हो सकता है तुमको कि ये 80 किलोग्राम और 120 किलोग्राम क्या है। इट इज द मास ऑफ सैटेलाइट एक्चुअली, ओके? दो सैटेलाइट्स जो घूम रहे हैं उनका मास है, ना कि उस प्लेनेट का मास है जिसके आसपास वो घूम रहे हैं। और यहाँ पे फॉर्मूला के अंदर हम जब देखते हैं, तो ये एम जो होता है ना, ये एम, तो वो एम एक्चुअली सेंट्रल प्लेनेट का मास होता है, ना कि घूमने वाले सैटेलाइट का मास होता है, ठीक है? मास ऑफ द सेंट्रल प्लेनेट इज डिनोटेड बाय कैपिटल एम, एंड इट अपीयर्स इन दिस फॉर्मूला हियर इन द न्यूमरेटर, ओके? बट द मास ऑफ सैटेलाइट डजंट अपीयर इन दिस फॉर्मूला हियर, ओके? इस फॉर्मूला के अंदर मास ऑफ सैटेलाइट है ही नहीं। द क्रिटिकल वेलोसिटी एक्चुअली डजंट डिपेंड अपॉन द मास ऑफ सैटेलाइट, इट ओनली डिपेंड्स ऑन द मास ऑफ सेंट्रल प्लेनेट, व्हिच इज सेम हियर इन दिस बोथ द केसेस, एंड दैट्स व्हाई वी आर नॉट रिप्लेसिंग दिस एम हियर, बिकॉज़ सेंट्रल प्लेनेट इज द सेम अबाउट व्हिच बोथ ऑफ द सैटेलाइट्स आर रिवॉल्विंग अबाउट। तो अगर हमने इन दोनों का रेशियो लिया, तो हमको मिलेगा v1 अपॉन v2, which is going to be equal to root of, ये पहला जो टर्म है, root of gm upon 16r as it is multiplied by root of, इसको उल्टा कर देंगे तो हमको मिलेगा 9r upon gm, करेक्ट है? This is 9r upon gm, yes. And then we can just take the square root combined and just cancel with this gm and left with root of 9r upon 16r, so that this r also gets cancelled, and just we are left with this 3/4 as a final value, which is already there in option number 3 here. Chalo, theek hai. Next is, what must be the period of revolution of Earth so that the bodies on equator feel weightlessness? That means, see here, what should be the period of revolution of Earth? मतलब अर्थ का खुद के अबाउट घूमने का पीरियड कितना होना चाहिए, बराबर है ना? पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन, राइट? सो दैट द बॉडीज ऑन इक्वेटर फील वेटलेसनेस, मतलब यहाँ पे इक्वेटर पे जो बॉडी रखा हुआ है उसको वेटलेस फील करने के लिए ये अर्थ को कितने एंगुलर स्पीड से या कितने पीरियड के साथ घूमना पड़ेगा। सपोज लेट अस सपोज दैट टी इज द एंगुलर टी इज द टाइम पीरियड विथ विच द अर्थ शुड रोटेट, suppose and its corresponding angular velocity will be omega, which will actually be equal to 2π/T here. So with such an angular velocity, what are the forces acting on this body here? One is the gravitational force acting on it, which is equal to mg, and the second one is the centrifugal force due to the rotation of earth,
which is going to be mr omega square, right? So if these two forces just balance each other, then randomly the body will just feel weightlessness here on the surface of earth only. And the condition for that is the weight of the body must be just balanced by the centrifugal force, that is mg equal to mr omega square. So if we just cancel with this m here, then we are left with g is equal to r omega square, and r is given to be the radius of earth, which is 6400 kilometer. We have to just replace it by that, and g is the gravitational acceleration at the surface of earth, which is nothing but 9.8. so we can just take it as 10 approximately. So in the next step, and r is 6400 kilometer, so kilometer has to be converted into meter, so multiplied by 10^3, and omega has to be also replaced by 2 pi by t, because we want to find out t here, to isliye usko 2 pi by t se humne replace kar diya omega ko. Abhi isko agar simplify karenge aage to humko milega 9.8 is equal to 64 into 10^5 into, here it is, 2 pi ka whole square kya banta hai, 4 pi square banta hai, correct hai, 4 pi square upon t square as it is. So here again pi square and 9.8 just gets cancelled, and if we just shuffle the terms, then we are left with t square is equal to 64 into 10^5 into 4, correct hai. So this is the value of t square. Okay, but if you want to find out the value of t here, then we'll have to take the square root on both sides, right? Yahan pe dono taraf humko square root lena padega. So if we take the square root on both sides, then we get this t is equal to root of this whole thing, that is 64 into 4 into 10^5 can be written as 10^4 into 10 simply, correct hai? So that we can get this t further as 64 ka square root, jaisa ki hum jante hai, 8. Then again 4 ka square root, it is 2, and 10^4 ka square root jo hota hai humko pata already, it is almost about 10^2, and 10 ka jo square root hai to wo 3.162 hota hai, yaad rakhiye, to 3.162. so now if we just multiply this all together, then 8 2s are become 16, and the 16 3s are approximately will become 48 plus thoda sa matlab 50 ke aas pass aa jayega. So you can say this will be 50 and do zeros upar, to 5000 seconds ye ban gaya time period. But this time period has to be expressed in hour or minutes, to 5000 seconds to koi option hai nahi yahan pe. Let us try to consider it in minutes. To minutes mein kaise convert karte hain, this 5000 seconds is converted into minutes by dividing it by 60. So this 10 gets cancelled, and 6 ones are, and 6 eights are 48, and 2 left, 2 pe 0 aa gaya, 20 ho gaya. So 6 threes are 83.33 minutes ke aas paas uska answer aayega. Yes, so it's approximately correct up to 84 minutes. Okay, what is the orbital velocity of a body very close to earth surface? Orbital velocity matlab hai critical velocity of a body which is very close to earth surface. Agar koi body bahut earth ke nazdik ghoom raha hai to uska critical velocity kitna hoga, to hum nikal sakte hai, wo uske liye formula hai hamare paas, root of gm upon capital r. ओके, एंड जीएम को अगर हम रिप्लेस करते हैं रूट ऑफ जी आर स्क्वायर से, तो ये रूट ऑफ जी आर स्क्वायर अपॉन आर, आर आर एक कैंसिल हो जाएगा, और हमको मिलेगा वी सी इक्वल टू रूट ऑफ जी आर, एंड इफ यू जस्ट रिप्लेस ऑल द वैल्यूज, देन वी गेट दिस जी रिप्लेस्ड बाय 9.8 मींस 10 अप्रोक्सीमेटली, एंड आर एज वी नो दैट इट इज 6400 किलोमीटर, तो किलोमीटर का 10^3 हो गया इधर, और जैसा कि हम जानते हैं 10^3 into 10 becomes 10^4, and ये दो zeros भी अगर उसमें डाल दो तो 10^6 बन जाएगा. So we are to be left with 64 into 10^6, which whose square root is 8 into 10^3 meter per second, which happens to be actually 8 kilometer per second. This is going to be the
critical velocity of an satellite which is orbiting around the Earth, 8 km/s. Yes, remember this correctly. Okay, so chalo, let us stop here. We have done some numericals MCQs today. We'll continue the same tomorrow. Yes. Thank you all of you. Bye bye.